सो गाइस आज मेरे पास रेनॉल्ट की ट्राइबर आई हुई है। तो इसके अंदर कंडीशन है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है, मैं अभी दिखा था आपको। एक बार इग्निशन ऑन किया मैंने यहाँ से, देखो ये सेल्फ लगा रहा हूँ लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। देख सकते हैं यहाँ पे मैं प्रेस करा, क्लच प्रेस करके, ठीक है, तभी सेल्फ नहीं बोल रहा। वन टाइम बोलते हैं, इसके बाद सेल्फ नहीं बोलते हैं। ठीक है, और गाड़ी के अंदर दिक्कत है क्योंकि स्टार्ट भी नहीं हो रही कार। मैं यहाँ पे स्कैन मैंने इसको कर रखा है। ठीक है, देख सकते हैं ये वाले फॉल्ट कोड आ रहे हैं इसके अंदर। ठीक है, मैन रिले, कंट्रोल सर्किट शॉर्ट और एनी अदर दूसरे भी कोड आ रहे हैं। ठीक है, बाकी सब नॉर्मल है, कोई डीटीसी नहीं है। और ये कैन कम्युनिकेशन सिग्नल मिसिंग। ठीक है, आईसी ये बोल रहा है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो अभी अपने को देखना ये चीज़ है कि गाड़ी में फॉल्ट कहाँ है। तो हमने इसके अकॉर्डिंग गाड़ी की जो वायरिंग थी, ठीक है, वो भी चेक कर ली। और बाकी जो गाड़ी में अंदर मतलब रिले होता है, ठीक है, उसको भी हमने चेंज करके चेक करा, जो कि इसके अंदर पावर भी आ रहा है। फिर भी हमें डाउट लग रहा है कि अभी इसके ईसीएम के अंदर फॉल्ट हो सकता है। ठीक है, तो हम अभी इसके ईसीएम को खोल रहे हैं। ठीक है, यहाँ से ईसीएम को खोलना जो कि स्टार्ट कर लिया हूँ। ये लगा हुआ है इसका ईसीएम। ठीक है, अभी सारे रिले फ्यूज़ ऑलरेडी चेक हो चुके हैं। तो इसको खोलेंगे और मैं आपको दिखाता हूँ उसके बाद कि इसका मतलब कुछ सॉल्यूशन हुआ कि नहीं गाड़ी का। ठीक है, अभी खोलना स्टार्ट ही किया हूँ। ठीक है, A few moments later. सो गाइस ये ट्राइबर के अंदर जो दिक्कत थी, ठीक है, ईसीएम की। और दूसरी बात कि इसका मतलब स्कैन भी नहीं हो रहा था। ठीक है, ये एयरबैग मॉड्यूल, ठीक है, स्कैन भी नहीं हो रहा था। अभी ये स्कैन भी हुआ, ये फॉल्ट कोड भी शो हुई। ठीक है, बाकी सब नॉर्मल हो गया। जो कि ईसीएम के अंदर भी दिक्कत था वो भी हमने सॉल्व कर दिया, ईसीएम को भी कंप्लीट कर लिया। तो इसकी जो मैन रिले थी उसका डीटीसी जनरेट हो रहा था और गाड़ी भी अपनी स्टार्ट नहीं हो रही थी। ठीक है, तो हमने वो भी देख सकते हैं, यहाँ पे एंटर करूँगा, बिल्कुल नॉर्मल हो गया वो भी। ठीक है, रीड डीटीसी पे जाएंगे, देख सकते हैं अभी कोई भी फॉल्ट कोड नहीं है। ठीक है, गाड़ी अपनी जो कि स्टार्ट कर लिया हम लोगों ने, लेकिन फिर भी मैं वीडियो कंप्लीट करने के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जो कि ये भी डीटीसी है, मेमोरी में, ठीक है, एक्टिव में नहीं है। और बाकी के सब मॉड्यूल बिल्कुल नॉर्मल है, गेटवे तक सारा नॉर्मल है। तो अभी इसके अंदर जो एसआरएस मॉड्यूल पहले स्कैन नहीं हो रहा था, आप लोगों ने देखा होगा वीडियो के अंदर, जो कि मैं बताना भूल भी गया था। तो इसके अंदर मॉड्यूल में दिक्कत थी, ये वाला जो मॉड्यूल है इसका एसआरएस मॉड्यूल। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हैं लोगों ने इसका पूरा कंसोल खोल के, ठीक है, इसको चेंज भी कर रखा है। ठीक है, दूसरा मॉड्यूल हमने लगा रखा है, प्रोग्रामिंग भी कर लिया है। जो कि इसके अंदर ना मतलब प्रोग्राम करना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, हर चीज़ कोई भी मॉड्यूल चेंज कर दिया तो। ठीक है, तो अभी ये वाला इसका एसआरएस मॉड्यूल अपने पास था, ये इसके पुराना एसआरएस मॉड्यूल है। ठीक है, देख सकते हैं, इसको पलटी करूँगा मैं, देख सकते हैं यहाँ पे भी, ठीक है ना, देख सकते हैं फॉल्टी आईसी पे हो चुका है। ठीक है, मॉड्यूल में फॉल्ट था जो कि हम लोगों ने इसको भी कर लिया है कंप्लीट। और बाकी ईसीएम मैंने आगे लगा दिया हो, मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। जो भी यहाँ पे मैं इग्निशन ऑन करूँगा, ठीक है, ऐसे, ठीक है, मैं आपको देख सकते हैं यहाँ पे एयरबैग की लाइट भी चली गई, जो कि पहले आ रही थी। देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। जिसका वाला ईसीएम है, हम लोगों ने इसको बना के, जो कि अभी प्रॉपर पैक भी करना है, इसको भी टेम्पररी इसको पैक करके लगाया हुआ है हम लोगों ने। ठीक है, फिर भी इसका काम कंप्लीट हो चुका है। एक बार मैं आपको कार स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। जो कि यहाँ से क्लच प्रेस करा, देख सकते हैं अपनी कार भी बिल्कुल स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, यहाँ भी क्लस्टर में भी कोई भी लाइट नहीं शो कर रहा, चेक इंजन लाइट भी नहीं है और
एक्सपायरी हो गई, टोटली काम इसका हो चुका है। ठीक है, देख सकते इसके मिरर भी वर्क नहीं कर रहे थे, ग्लास नहीं चढ़ रहे थे। ठीक है, अभी ये ग्लास भी तुम देख सकते हो, ग्लास भी ठीक है कंप्लीट हो गए। जो कि दिक्कत था पूरा सॉल्व कर लिया हम लोगों ने। और साथ साथ में जो कम्युनिकेशन की भी एरर आ रही थी, ठीक है, आईसी के अंदर, जो कि आईसी के अंदर वो SRS स्कैन नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन की एरर आती, वो भी कंप्लीट हो चुका। SS मॉडल भी चेंज, सभी की सभी जो कि एरर ऑलमोस्ट क्लियर हो चुके। सो गाइस थैंक यू सो मच। फाइनली फॉल्ट अपने को मिला था स्टार्टिंग के रिलेटेड ECM के अंदर, और एयरबैग की जो लाइट थी वो तो मॉड्यूल ही फॉल्टी था। ठीक है, उसकी बहुत बैड कंडीशन थी मॉड्यूल की, जो कि ये तो मैंने इसको क्लीन करा है तभी भी इतना थोड़ा बहुत चमक रहा है। ठीक है, देख सकते हैं, वरना इसकी बहुत बुरी हालत थी। सो गाइस थैंक यू सो मच। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है, जो कि ये वीडियो देख के भी मतलब आपको इससे फ़ायदा भी हासिल हुआ रहेगा, इतना मेरे को यकीन है। सो गाइस थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।